क्या आपका बच्चा बार बार कोल्ड कफ या टॉन्सिल से परेशान रहता है? बच्चों में रिपीटेड इन्फेक्शंस होने का कारण होता है लो इम्यूनिटी, स्कूल एक्सपोजर, मौसम का बदलाव या पिछली बीमारी का पूरी तरीके से ठीक ना होना। एंटीबायोटिक्स में गिव टेम्परेरी रिलीफ, बट अवर मेन फोकस इज ऑन इंक्रीजिंग द इम्यूनिटी नेचुरली। होम्योपैथी इज अ इंडिविजुअलाइज्ड ट्रीटमेंट, ओके, सो इट फोकसेस ऑन रिड्यूसिंग द severity and intensity of the infections and also increases the immunity naturally. So the thumb rule is that अगर आपका बच्चा बार बार बीमार पड़ रहा है, उसको ब्रीदिंग इश्यूज हैं, पुअर एपिटाइट है, ग्रोथ नहीं हो रही है, then do consult your doctor. In our next video, we will discuss the daily immunity habits in the kids.